बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं कि कंप्यूटर को बग़ैर ब्लोर के कैसे साफ़ किया जा सकता है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज आपको मैं इजी और आसान तरीके से अपने कंप्यूटर की सफाई को या सर्विस करना सिखाऊंगा। आइए स्टार्ट करते हैं। इस कंप्यूटर की पावर सप्लाई जल चुकी है, तो इसको भी मैंने रिप्लेस करना है। तो दोनों चीज़ें एक ही वीडियो में आप लोगों को मैं बता देता हूँ। ये एक टावर पीसी है, इसके बैक पे पावर सप्लाई को 4 स्क्रू लगे हुए हैं। इनको आपने खोल लेना है। इसको जस्ट एक सिंपल 2 इंच के बुर्श से आज साफ़ करेंगे। ये बुर्श आपको किसी भी हार्डवेयर की या पेंट की शॉप से इजीली आपके नज़दीक किसी कहीं से भी मिल सकता है। और आप अपने घर को अपने कंप्यूटर को घर पे ही साफ़ कर सकते हैं। पावर सप्लाई का 24 पिन कनेक्टर मदरबोर्ड के साथ लगा होता है, इसे आपने डिस्कनेक्ट कर लेना है। हार्ड डिस्क और सीडी रोम के साथ भी पावर सप्लाई की एक केबल लगी होती है, कनेक्टर लगा होता है, उसे भी आपने खोल लेना है और पावर सप्लाई बआसानी बाहर आ जाएगी। कंप्यूटर का प्रोसेसर का ठंडा होना भी इंतहाई ज़रूरी है। और उसके लिए प्रोसेसर के ऊपर एक हीट सिंक लगा होता है, उसके ऊपर एक फ़ैन लगा होता है। फ़ैन क्योंकि कंटिन्यूसली चल रहा होता है और हीट को बाहर फेंक रहा होता है, इस वजह से ये इसके आसपास आने वाली जितनी डस्ट होती है उसको भी हीट सिंक के अंदर से गुजरती है। तो बहुत सारी डस्ट हीट सिंक में फंस भी जाती है। मैं आपको भी दिखाता हूँ, ये खोल के तो आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारा डस्ट होगा। मुख्तलिफ कंप्यूटर में हीट सिंक के ऊपर फ़ैन अक्सर क्लिप से लगा होता है या चंद एक में स्क्रू भी लगे होते हैं। स्क्रू या क्लिप जो भी हो उनको आपने खोल लेना है और फ़ैन को अलग कर लेना है। फ़ैन के नीचे काफ़ी डस्ट जमा हो जाता है। ये आप देख सकते हैं इस टाइम हीट सिंक तकरीबन जैम हुआ है, इसमें से हवा क्रॉस नहीं कर सकती, जिसकी वजह से पीसी काफ़ी हीट हो जाता है और हीट होने की वजह से कंप्यूटर स्लो चलता है। इसको ब्रश के साथ आराम से आपने साफ़ कर लेना है। एक नॉर्मल पेंट वाला ब्रश ही है। ये डस्ट को मैंने बाहर झाड़ दिया, उसके बाद आप देख रहे हैं कि हीट सिंक बिल्कुल साफ़ हो गया है। अब फ़ैन को अपनी जगह पे वापस लगा देना है।
ये काम आपने पेंट वाले ब्रश से ही करना है, कि गलती से दांत साफ करने वाले पुराने ब्रश से नहीं करना, उससे छोटे छोटे कंपोनेंट लगे होते हैं मदरबोर्ड पे जो कि डैमेज हो सकते हैं। चलो। पीछे पीछे अच्छा पीछे ना बेटा, कंधा खोलूंगा। चलिए अब पावर सप्लाई लगा देते हैं। एक न्यू पावर सप्लाई है जो कि 1200, 1500, 1800 में ब्रांडेड पावर सप्लाई मार्केट में मिल जाती है। कोशिश करें कि हमेशा ब्रांडेड पावर सप्लाई लें ताकि ये बिजली के किसी भी अप डाउन को बर्दाश्त कर सकती है और आपके सिस्टम हार्ड डिस्क को मज़ीद किसी नुकसान से बचाए रखेगी। पावर सप्लाई के बैक पे फोर्स स्क्रूज थे वो वापस आपने लगा देने हैं। दूध पी लो ना बेचो, चलो।
जितने भी फालतू सप्लाई में कनेक्टर्स लगे हुए हैं उनको एक साइड पे कर लेना है। मेन 24 पिन कनेक्टर को मदरबोर्ड पे लगा लेना है और एक साटा केबल हार्ड डिस्क को और एक सीडी रोम को लगा देनी है। और बाकी जितनी भी हैं वो किसी भी ऐसी जगह पे कर देनी है कि कोई भी फ़ैन उनके साथ कनेक्ट ना हो। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत शुक्रिया। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए और इस तरह की मज़ीद वीडियोस के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कर दीजिए। वीडियो अपलोड होती है आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। आपका बहुत शुक्रिया।